सजा के रखना अपने घमंड को अपने सर पर, अब तुझसे बात करना तो दूर। नहीं जी पाऊंगी मैं तुम्हारे बिना। DJ उमेश। तोड़ दिया उसका दिल। मैं कैसे जीऊं मेरी जान बता जब तू ही नहीं है मुकद्दर में। मैं कैसे जीऊं मेरी जान बता जब तू ही नहीं है मुकद्दर में। तोड़ दिया मैंने उसको, तोड़ दिया उसका दिल। फिर कभी नहीं मिलूंगा मैं उससे, कभी नहीं मिलूंगा। मैं चाहता था कि तुम्हें पता चले कि सच्चा प्यार क्या होता है। बहुत मन करता है तुझसे बात करने का। बहुत मन करता है तुझसे बात करने का, लेकिन किस हद से कॉल करूं? उमेश अब तो अपना नहीं रहा ना। उसका दिल। मैं कैसे जीऊं मेरी जान बता जब तू ही नहीं है मुकद्दर में। मैं कैसे जीऊं मेरी जान बता जब तू ही नहीं है मुकद्दर में। तोड़ दिया मैंने उसको, तोड़ दिया उसका दिल। फिर कभी नहीं मिलूंगा मैं उससे, कभी नहीं मिलूंगा। मैं चाहता था कि तुम्हें पता चले कि सच्चा प्यार क्या होता है। बहुत मन करता है तुझसे बात करने का। बहुत मन करता है तुझसे बात करने का, लेकिन किस हद से कॉल करूं? उमेश अब तो अपना नहीं रहा ना।
शिवा, मैं तुमसे नफरत करती हूँ शिवा, मैं तुमसे प्यार नहीं करती शिवा, मैंने जो कुछ भी कहा था वो सब झूठ था शिवा, वो सब कुछ एक नाटक था। मुझे भूल जाओ शिवा, मेरी जिंदगी में तुम्हारा मत आना, मेरी जिंदगी से दूर चले जाओ। लेकिन तुम जब मुझे याद आता मुझे बहुत रोना आता है। जब तुम खामोश रहकर मुझे अवॉइड करते हो तो लगता है अपनी जान दे दूं। क्या तुम मुझे इसके लिए माफ नहीं कर सकते? विकास पिटावा, विकास पिटावा, विकास पिटावा। छोड़ के जा रही हूँ, मैं बचपन से ही तुम्हारी हर बात की दीवानी रही हूँ। एवरीथिंग आज जो हुआ उसकी भी, पर तुम्हारा ये फैसला मुझे जिंदगी भर बहुत दुख देगा। विकास पिटावा, विकास पिटावा, विकास पिटावा। जो इंसान तुम्हें मार देना चाहता है उसे तुम भगवान कहते हो, लेकिन असल में वो भगवान नहीं है, तुम हो। मैंने तुमसे प्यार किया है, तुमसे शादी करनी है, तुम्हारे साथ जीना है। प्यार का मतलब ये नहीं है कि हर लड़की अपने पसंद के लड़के से शादी कर पाए। आज तक किसी के लिए आंसू नहीं बहाए, लेकिन तुम जब मुझे याद आते हो मुझे बहुत रोना आता है। जानती हूँ कि मैंने तुम्हें प्यार के नाम पर तुम्हें बहुत बड़ा जख्म दिया है, और अब उस जख्म को मैं अपने प्यार से मिटा देना चाहती हूँ।
मैं जब मुरली बजाता हूँ तू नाचने चली आती है। तुझे और कोई काम नहीं है क्या? श्याम मुरली बजाए और राधा नाचे ना, ये कैसे हो सकता है? देख राधा, सावन का महीना है तो मुरली बाजेगी जरूर। मुरली बाजेगी जरूर तो राधा नाचेगी जरूर। आप सुन रहे हैं